Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Welcome back to ARZZ family channel and welcome to the new vlog. I hope everyone is doing good, praying on time, reading Quran, because that's very important. So let's check out this new vlog. अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। और उम्मीद कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अपना ख्याल रखिए, नमाज और कुरान की पाबंदी करिए। तो चलिए, आज हम लोग का प्लान था, हमारे एक्चुअली कज़न का प्लान था कि कुछ गाड़ी लेने का। तो अभी हम लोग जो है उनके लिए एक कार देखने जा रहे हैं, जेटूर। वो एक गाड़ी है जो चाइना मेड है एंड अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से बहुत ही मतलब फ़ीचर्स गाड़ी के बहुत ही अच्छे हैं और रिव्यूज़ भी काफ़ी लोग ने अच्छे दिए हैं। तो अभी हम वहीं पे रास्ते में ही हैं, तो अभी हम जा रहे हैं वहाँ जेटूर शोरूम पे और वहाँ पे जाके आपको जो है वहाँ पे गाड़ी के जो भी मॉडल्स है, एसयूवीज़ हैं, उसमें सिडान है, क्रॉसओवर है, तो वहाँ पे जाके हम आपको फिर और फर्दर बताएंगे। तो तब तक के लिए मैं अभी सिग्नल पे रुका हूँ, तो ज़्यादा बात और नहीं कर सकता। तो सी यू इन द शोरूम। तो गाइस देखिए, अभी हम आ चुके हैं, ये ऑटो मॉल का एरिया है, कहलाता है ऑटो मॉल। तो यहाँ पे आपको हर किस्म के जो है गाड़ियों के शोरूम्स वगैरह दिखेंगे एंड ऑल। तो अभी पार्किंग देख रहे हैं हम लोग। यहाँ पे आज सैटरडे भी है मगर पार्किंग फुल है। तो देखें, ये राइट साइड पे ये GWM का शोरूम है। उसके बाजुक जो है ये ल्यूसिड है, जो है न्यू इंट्रोड्यूस हुई है यहाँ पे, इलेक्ट्रिकल व्हीकल है ल्यूसिड के नाम से। तो माशाल्लाह देखें आप, कितनी बहुत ही अच्छा शोरूम है उनका भी। और बाजुक PGO है एंड बाजुक मैक्सस है। तो ये सारे गाड़ी के शोरूम्स हैं। तो अभी हम देख रहे हैं जेटूर का शोरूम। पता नहीं ये किधर है, जेटूर का शोरूम देख रहे हैं। यहाँ पे लेफ्ट साइड पे गीली वगैरह भी है, गीली शोरूम है। हाँ वो देखें आप, वो आगे है निसान के बाजू जो जेटूर शोरूम है। तो हमको वहाँ पे जाना है। चलिए, मैं जब पार्किंग देखता हूँ, उसके बाद फिर आपको अंदर लेके चल के आपको गाड़ियों का वो कराता हूँ इंट्रोडक्शन। दरवाजा बंद कर। चलिए जी गाइस, हम आ गए हैं ऑटो मॉल जैसा आपने कहा, और हम जा रहे हैं जेटूर के शोरूम टू चेक आउट जेटूर के कार्स। एंड रास्ते में BMW भी है, या आई थिंक ये वाला BMW है। सो लेट्स चेक आउट BMW बिकॉज आई रियली लाइक BMW के कार्स टू। So we'll check this out. बहुत अच्छे हैं कार्स BMW के। अभी फ़िलहाल तो हम जा रहे हैं जेटूर कार्स चेकआउट करने। आज ऑर्डर तो इंस्टॉलमेंट भी 2 से 3। तो गाइज ये देखिए, ये हम आए हैं जेटूर के शोरूम और ये गाड़ी है जेटूर। माशाल्लाह कलर वगैरह बहुत ही अच्छा है गाड़ी का। ये देखिए, मैं आपको अभी लेके चलता हूँ सामने। ये लुक सामने का है और ये एक्चुअली सोल्ड फॉर डिलीवरी हो चुकी है गाड़ी। ये देखें, और बिल्कुल ये लोगों ने जो है डिफेंडर, लैंड रोवर जो है डिफेंडर, उस टाइप की बनाई है गाड़ी। और ये जेटूर के अलग अलग मॉडल्स हैं। सो गाइस, ये भी जेटूर की एक कार है विच आई रियली लाइक एंड इसका कलर भी बहुत मुझे अच्छा लगा है। तो इसका नाम है, देखिए, जेटूर डैशिंग। एंड
आई थिंक इट्स अ लेडीज़ कार, क्योंकि लेडीज़ के लिए बेस्ट दिख रहा है ये। एंड इसका हैंडल बहुत मुख्तलिफ टाइप का है। आई मीन यू नीड टू प्रेस इट टू ओपन, लाइक ये ऐसा प्रेस करे तो ये खुलती है। एंड आई एम ट्राइंग टू ओपन विच आई कांट, आई डोंट नो व्हाई। सो एक मिनट में ये खोलती हूँ, उसके बाद आपसे बात करते हैं। सो गाइस, इसका इंटीरियर भी बहुत मस्त है, मुझे बहुत अच्छी दिख रही है। दरवाज़ा भी अच्छा है, दरवाजे में लाइट नहीं है। लेट्स सिट इन द कार एंड चेक इट आउट। सामने का डैशबोर्ड भी, सामने का बोर्ड भी अच्छा है। एंड अब पीछे भी स्पेशियस दिख रही है कार। या इट्स गुड फॉर लेडीज, आई थिंक द लेडीज शुड बाय दिस कार। बोले तो Yeah, guys, so we just came here to Jetour showroom, and this is Mr. Fuad, who is the sales. You're in sales, right? Yeah. He is working in sales. So let us have a brief talk with Mr. Fuad about Jetour, about T2, and about this Dashing. Jetour dashing. So, Mr. Fuad, in Jetour, which car do you suggest? Yani, what is how is T2 and how is dashing? Look, this option for you. Okay. If you want take the car in city or off-road. Okay. This one Depends upon yeah. us. Okay. Okay. If you want T2, Okay. we have two options in T2: Okay. comfort and luxury. Okay. The luxury is full option. Okay. Okay. I am. Yani I keep it the price, the last, Okay. everything. Okay. But I give you the option, but with Arabic language, not in Yeah, English. Why exactly do you have in your channel Arabic man? Yeah. For that I want talking for option No, it's okay. I understand. It's okay. with Arabic language. Okay. And I hope so. Not not time. This is pressed only. Yeah. Inshallah. Again, inshallah. Inshallah. Sorry, my language is not No, very it's okay. good. It's okay. First of all, I would like to thank you so much that you're giving us some time for. You're giving out our some time for introducing the cars and all. Really, I'm really jazakallah khairan for that. Okay, thank you very much. So, do you have any offers, Mr. Fuad, for the dashing or and for the T2 new offers or something? Inshallah, Okay. we have over with the Rajhi Bank or SMB Al Ahli Bank Okay. or Saudi Franchi Bank, Okay. Franci and Al Bilad Al Inma. Okay. Okay, the overs is different exactly Yeah. between that bank. Yeah. Okay. Okay, and we have directly an installment or finance Okay. with the Jetour and the Tawkilat finance company. Okay. Okay, this is the sister company from Tawkilat Wataniya. Okay. If you want to take the dashing with this Tawkilat, you can So- 50%. This Yeah, is okay. over with zero interest. Okay. Okay, it's amazing. Yeah, for actually, adapting. okay, Mr. Fuad, I have just one question. I need to know, what is the servicing for this one? It is 5 years warranty or 3 years warranty or based on what? How many kilometers? More than, MashaAllah. yeah. The warranty for engine, Okay. all Jetour cars, So what is the capacity of the engine? It's 2.0, right? T2 2.0, And dashing 1.5. 1.6, the full option, half option, and the standard Okay. is So is it turbo engine or? yeah, exactly. With It is a turbo engine, Yeah, all Jetour cars with Turbo. Okay. Yeah. Okay. The warranty for engine is 10 year or 1 million kilometer. MashaAllah, 10 years. This one is special for engine. Okay. Okay. The warranty for all car T2 and dashing 6 year free mileage. Okay. Okay. X70 FL, X70 plus, X90 plus 1.6 or 2.0. Okay. The warranty for the warranty on the all car Yeah. is 5 year or 150,000 kilometers. kilometers. Okay. But the engine for all cars Jetour is 10 years or 1 million. 1 million. MashaAllah. MashaAllah.
So, okay, Mr. Fuad, thank you very much for your this one. We just have a look. My time for you. No, Jazakallah khair. Thank you so much. Inshallah, let us have I can send to you the details if you want that Sure, sure. in your WhatsApp or your Yeah, email. sure. Yes. If want English details, I Okay. can do it inshallah tomorrow. Sure. I'll contact with you. Sure. So I'll just give you my Your contact mobile. number. You can just Okay. contact me. No Okay. problem. Once again, Jazakallah khair. Thank you so much. Welcome. Thank you. Welcome. Thank you. तो गाइस ये देखें, ये है गाड़ी जेटूर SUV और T2 और अभी हम चलते हैं इसका इंटीरियर देखने के लिए और ये विद एक्सेसरीज़ है। तो देखें इसकी प्राइस ये है विद एक्सेसरीज़। तो अभी चलें, लेट्स गो इनसाइड एंड हैव अ लुक। माशाल्लाह, ये देखें यहाँ पे स्पीकर्स पूरा यहाँ पे भी दिया हुआ है, स्पीकर्स हैं सारे। और ये अंदर का व्यू है, ये देखें माशाल्लाह विद बिग स्क्रीन एंड ऑल। और ये गियर है और ऊपर सनरूफ है और ये देखें ये बैक साइड है। माशाल्लाह, रियली इज नाइस कार। और देखें पीछे का व्यू, ये पीछे का है, रियली स्पेशियस है गाड़ी माशाल्लाह। चलिए जी गाइस, हम जटौर से निकल के अब आए हैं BMW। आबिद और मेरे बेटे BMW देख रहे हैं बिकॉज़ BMW वी जस्ट लव इट। आई मीन इंशाल्लाह एक ना एक दिन आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह के करम से हम लोग ज़रूर BMW ख़रीदेंगे। चलिए अब आप देखें BMW का इंटीरियर, ये रहा उसका स्क्रीन और माशाल्लाह से इसका नेविगेशन पूरा आपके हाथ में रहता है। आप लाइक जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। ये पीछे का हिस्सा है, माशाल्लाह से पीछे भी स्पेशियस है। ये थोड़ा स्पोर्टी लुक है इसका BMW का माशाल्लाह। एंड ये है BMW के बाइक्स, एक से एक बढ़ के बाइक है माशाल्लाह से। आई मीन आप देख सकते हैं एवरी सिंगल बाइक इज़ ऑसम, इट्स लाइक लिटरली ऑसम। BMW is very expensive at the same time. It's high maintenance, but it's a class. I can say that. I mean, look at it. Just look at it. Look at the exterior. Look at the interior. Everything is so perfect. The 5. नाम भी अच्छा है, The 5. अब यहाँ से हम निकल के ये मिनी कार दिखी है, ये बहुत लाइक बबल ब्लू कलर की मिनी कार है। इट्स 2 doors कार एंड इट्स वेरी स्मॉल, लाइक मिस्टर बीन की कार बोल सकते हैं इसको। एंड इनके पास भी लाइक ग्रेट ड्राइव, सेफ, ऑल योर बिल्ड एक्सेट्रा इसके फीचर्स है, ये आप देख सकते हैं। So I like this also. It's very nice and cozy and very doll की कार टाइप की है। बहुत बेसिक मॉडल है इसका, बट एंड इसके आप इंटीरियर भी देखें तो इट्स लाइक बहुत ही टॉय कार दिख रही थी विद द क्या बोलते हैं बच्चों के गेम्स आते हैं ना, PS4 Xbox के बटन्स, जॉयस्टिक के बटन्स के वैसा इसका इंटीरियर था इनसाइड। इट्स नॉट सो स्पेशियस, इट्स वेरी कॉम्पैक्ट कार बट इट्स वेरी नाइस। आई मीन इट्स गुड फॉर 2 person। आप फैमिली कार नहीं बोल सकते, इट्स ओनली गुड फॉर 2 person, बट इट्स वेरी कुछ हटके कार थी ये। चलिए जी गाइस, हम बाहर से आपको दिखाते हैं। इसका नाम ही मुझे समझ में नहीं आया, बेस्ट ट्यून, आई थिंक इट्स बेस्ट ट्यून कार।
It's good for 2 person, not a family car as I have said earlier. कितनी छोटी सर की टॉयश टाइप की कार है, माशाल्लाह, वेरी नाइस। वो शोरूम से निकल के अब हम यहाँ पर आए हैं। दिस इज़ वाटर स्पोर्ट्स का शोरूम। यहाँ पर आपको जेट स्कीज, याच, बोट्स, स्नॉर्कलिंग, स्कूबा डाइविंग, इन सब चीज़ें मिल सकते हैं और उन चीज़ों के एक्सेसरीज़ भी मिलते हैं। तो ये देखें जेट स्की, एंड ये जेट स्की इज़ ओनली फॉर 50,000 या अप्रॉक्सीमेटली 50,000, बट आई लाइक द कलर, इट्स वेरी ब्लूइश इंक टाइप ऑफ कलर, एंड ये वाला भी टर्कोइस वाला भी अच्छा है। वैसे इनके पास जेट स्कीज बहुत अच्छे हैं, ये देखें। वैसे आप लोगों में से किन किन लोगों ने जेट स्कीइंग करा है, प्लीज़ डू कमेंट बॉक्स में हमें लिख के बताएं। एंड कौन सी कार आपको बहुत अच्छी लगी है वो भी बताएं। ये देखिए, ये आई डोंट नो व्हाट यू कॉल दिस, इट्स अ बोट और कैनॉन बोट समथिंग ऐसा कुछ कहते हैं इसको। वहाँ पर देखिए वो स्पीड बोट्स है, एंड यू हैव दिस, इसको क्या बोलते हैं ना, इसको बाइक्स बोलते हैं, डेजर्ट बाइक्स बोलते हैं, ये जो डेजर्ट्स में चलते हैं। ये वाला कलर बहुत मस्त है, मिलिट्री कलर। तो गाइस अभी हम लोग निकले हैं वहाँ से जेटूर के शोरूम से, और आप लोगों ने वहाँ पे जेटूर का जो सेल्स रिप्रेजेंटेटिव है जिसका नाम फुआद है, तो उससे सारे जो है ना डिटेल्स आपने सुने होंगे। और वहाँ पे जो गाड़ी हम लोग को पसंद आई है जेटूर T2, तो उसकी जो है तकरीबन 3 मंथ्स तक जो है अवेलेबिलिटी, स्टॉक में अवेलेबिलिटी नहीं है गाड़ी, तो वी हैव टू बुक द कार, और 3 मंथ्स के बाद ही फिर हमको मिलेगी। तो हम लोग ने उनके साथ बैठ के जो भी मतलब मोड ऑफ पेमेंट है एंड ऑल, तो वो हमने डिस्कस किया। तो बुकिंग करने के लिए कोई आपको पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वो लोग आपका सैलरी वगैरह पूछते हैं, डिटेल्स पूछते हैं, फिर उसके बाद अगर आपको इंस्टॉलमेंट पे लेना है तो उनके पास फैसिलिटी अवेलेबल है कई बैंक्स की लेके, रियाद बैंक एंड ऑल, यानी दूसरे बैंक्स भी अवेलेबल हैं, इट डिपेंड्स अपॉन अस। तो चलिए फिर देखते हैं। तो गाइस विद दिस मैं अभी हमारा वीडियो एंड करता हूँ व्लॉग, और प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, और आप अपने दोस्त साहबाब को और फैमिलीज़ को भी बिल्कुल करने को बताइए, और शेयर करिए हमारा वीडियो, और प्लीज़ कमेंट्स दीजिए, और हम सबको दुआ में याद रखिए। और फिर से और एक बार नमाज और कुरान की बिल्कुल तिलावत करिए, और पाबंदी से नमाज और कुरान पढ़िए। चलिए, जज़ाकल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।